हेलो बच्चों, देखिए ये टॉय होता है किचन सेट। इसमें एक ये होता है कि इसमें ये कैसे स्मोक आएगा। तो स्मोक के लिए क्या करना पड़ता है, पहले हमें वो जो कंटेनर वो हटाइए और इसमें एक मिला था उसके द्वारा आप इसमें यहाँ पे वाटर आप डालेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे होल एक रहता है, इस होल में आप वाटर यहाँ से ऐड करेंगे। ठीक है, हाँ ये देखिए निर्वी इस पर ऐड करके दिखा रही हैं आपको। ठीक है, आपने ऐड कर दिया। ठीक है, अब इसे आप इस रन करके दिखाइए। ये देखिए रन किया आपने और ये देखिए इसमें ठीक है। ओके, थैंक यू।